अस्सलामुअलैकुम, मैं आशिक हुसैन आपसे मुखातिब हूँ और आपको वेलकम करता हूँ अपने चैनल आशिक मेडिसन इन्फो में। तो आज की इस वीडियो में मैं रिव्यू करूँगा कोफेक्स सिरप का कि कोफेक्स सिरप क्या है, इसके फ़ायदे क्या क्या हैं, यानी इसको किन किन मसाइल या बीमारियों के लिए यूज़ किया जा रहा होता है, तरीका इस्तेमाल और इसकी सही डोज़ क्या है, और आखिर में इसके साइड इफ़ेक्ट्स या नुकसानात के बारे में बात करेंगे। तो डिटेल में जाने से पहले मैं गुजारिश करूँगा कि मेरे चैनल आशिक मेडिसन इन्फो को सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी नई आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, बगैर टाइम वेस्ट किए अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं। ब्रांड नेम है इसका कोफेक्स और इसमें जो मेडिसिन शामिल की गई हैं वो हैं अमाइनोफाइलिन 32 mg, डाइफिनहाइड्रामाइन 8 mg और अमोनियम क्लोराइड 30 mg। कंपनी की बात करें तो इसे विल्सन फार्मा तैयार करती है। प्राइस की बात करें तो ये 150 रुपीज़ में 120 ml की पैकिंग में पाकिस्तानी मार्केट में दस्तयाब है। बात की जाए इसके यूजेस की तो इसका इस्तेमाल सांस की तंगी को दूर करने, दमा वाली खांसी को ट्रीट करने और इसके अलावा सांस लेने में आसानी पैदा करने के लिए बहुत मुफीद है। इसके अलावा इसका इस्तेमाल बलगमी खांसी, सीने की जकड़न और छाती में मौजूद बलगम को पतला करके बाहर निकालने के लिए भी बहुत इफ़ेक्टिव है। यानी अगर कुल मिलाकर मुख्तसर बात करें तो इसका इस्तेमाल दमा वाली खांसी, बलगमी खांसी, सांस की तंगी, सीने की जकड़न को दूर करने और इसके अलावा सांस लेने में आसानी पैदा करने के लिए बहुत मुफीद है। अब अगर बात की जाए इसके सही डोज़ की तो इसकी अमूमी खुराक बड़ों के लिए 1 से 2 चाय के चम्मच, 7 साल से 12 साल तक आधा से 1 चाय का चम्मच और 2 साल से 6 साल तक के बच्चों के लिए चम्मच का चौथा हिस्सा से आधा चाय का चम्मच हर 2 से 4 घंटे के वक्फे से यूज़ करवाया जाता है या अपने डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक इस्तेमाल करें। कोफेक्स सिरप की प्रिकॉशंस यानी एहतियात की बात करें तो मुकर्रर करदा खुराक से तजावज़ ना करें। सिरप इस्तेमाल करने के बाद गाड़ी या भारी मशीनरी चलाने से परहेज़ करें क्योंकि इसके इस्तेमाल से गनुदगी हो सकती है। कोफेक्स सिरप की साइड इफ़ेक्ट्स या नुकसानात की बात करें तो इसके इस्तेमाल से कुछ साइड इफ़ेक्ट्स जो किसी किसी में हो सकते हैं, उनमें चक्कर आ सकते हैं, नींद आ सकती है और इसके अलावा उल्टी मतली की कैफियत हो सकती है। तो व्यूवर्स, ये थी तमाम डिटेल जो कोफेक्स सिरप के बारे में थी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल आशिक मेडिसन इन्फो को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।